फोनिक्स चिड़िया को एक साधारण चिड़िया से प्यार हो गया। चिड़िया जानती थी कि वह नश्वर है और फोनिक्स अमर। फिर भी दोनों हर सुबह साथ उड़ते। एक दिन फोनिक्स को जलकर फिर जन्म लेना था। वह बोला, शायद मैं तुझे भूल जाऊं। चिड़िया मुस्कुराई, अगर प्यार सच्चा होगा तो राख में भी याद बचेगी। जब फोनिक्स फिर जन्मा, उसने पहली उड़ान उसी चिड़िया के साथ भरी। प्यार ने यादें जला नहीं पाई।